अल्हम्दुलिल्लाह बिलाखिर सिमट के ऊपर है, पहुंच गए हैं। तो ये सिमट टॉप पीक का जो है टॉप है। इस साइड पे आप देखें आगे दिलकश नज़ारे पहाड़ों के, वो सामने देखें। सुबहान अल्लाह, या अल्लाह तेरी कुदरत, तूने ये इनको बनाया है और तू ही हर चीज़ को बनाने पर कादर है। बहुत ही मज़े का वेदर है। तो अभी यहाँ पे हम कुछ झंडे वगैरह अपने निकालते हैं, नेशनल फ्लैग, पीटीआई और फ़लस्तीन का। तो उनके साथ कुछ वीडियो तस्वीरें बनाते हैं। तो फिर ये रास्ता इख्तियार करेंगे। तो यहाँ से होते हुए सीधे हीलों वाले पहाड़ के बेस कैंप में